हिचकी क्यों आती है? हिचकी एक ऐसी चीज़ है जो कभी भी कहीं भी आ सकती है। ये अचानक शुरू होती है और अक्सर बहुत परेशान कुन होती है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि हिचकी क्यों आती है? ये अजीबोगरीब रिफ्लेक्स हमारे जिस्म का एक दिलचस्प दफाई मैकेनिज्म है जिसके बारे में जानना आपको हैरान कर देगा। हिचकी का ताल्लुक हमारे डायाफ्राम से है जो फेफड़ों के नीचे एक बड़ा ऑर्गन है। जब हम सांस लेते हैं तो डायाफ्राम सिकुड़ता है और हवा फेफड़ों में दाखिल होती है। लेकिन कभी कभार डायाफ्राम में गैर इरादी तौर पर झटके लगते हैं जिससे हवा अचानक गले में दाखिल होती है। यही हिचकी की आवाज़ पैदा करती है। लेकिन ये झटके क्यों लगते हैं? इसकी कई वजूहात हो सकती हैं। तेज़ खाना, ज़्यादा खाना या कार्बोनेटेड मशरूबात पीने से पेट फूल सकता है जो डायाफ्राम पर दबाव डालता है। इसी तरह जज्बाती तब्दीलियां जैसे कि अचानक खुशी या परेशानी भी हिचकी का सबब बन सकती है। कभी कभार हिचकी किसी तिबी मसले की अलामत भी हो सकती है, लेकिन आम तौर पर यह बेज़रर होती है। हिचकी से छुटकारा पाने के लिए लोग तरह तरह के टोटके इस्तेमाल करते हैं। कुछ लोग सांस रोक कर बैठते हैं, कुछ पानी के छोटे छोटे घूंट पीते हैं और कुछ चीनी का एक चम्मच खाते हैं। इनमें से ज़्यादातर तरीके डायाफ्राम को पुरस्कून करने के लिए होते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि हिचकी अक्सर खुद ब खुद ख़त्म हो जाती है। हिचकी का ये अजीबोगरीब अमल हमारे जिस्म की एक और हैरत अंगेज सलाहियत को जाहिर करता है। ये हमें याद दिलाता है कि हमारा जिस्म कितना पेचीदा और दिलचस्प है। अगली बार जब आपको हिचकी आए तो इसे एक मुअम्मा समझकर इसकी वजह जानने की कोशिश करें। हो सकता है कि आपको इस अजीब रिफ्लेक्स के बारे में कुछ नया सीखने को मिले। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।